Excuse me, this crunch has more attitude than some people. मिलिए दाल पकवान से, crispy, dramatic and absolutely unapologetic. चलिए फटाफट से गोल गोल पकवान बना लेते हैं and poke well because they are not going to poke you back. Soft पकवान, oh, that is a crime. अब सीधे गरम तेल में तल लीजिए and see this is iconic. अब सोख चना दाल ले लीजिए और इसे स्लो कुक होने दीजिए. Garlicky, tangy, basically comfort with high standards. अब एक्चुअल में ये दाल पकवान ज़्यादा तीखी नहीं होती है बट आई लाइक इट स्पाइसी. वो खट्टा मीठा और तीखा टेस्ट जस्ट मेक इट माई परफेक्ट दाल पकवान. एंड नाउ इट कम्स द तड़का पार्ट. तड़के के बिना दाल पकवान फीका है बहुत यार. डिप इट, स्कूप इट, क्रंच इट एंड यस दैट साउंड. अब रील पसंद आए हैं तो सेव कर लो यार एंड फॉलो फॉर मोर फूड इंस्पो. चलो बाय.